بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله مولانا العظيم. 17 رمضان المبارک 1442 ہجری بمطابق 30 اپریل سن 2021 عیسوی قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دے عظیم الشان موضوع نال اج دا خطبہ جمعہ جو ہے مؤنون ہے. دنیا دے اندر اگر کوئی کتاب پر تاثیر اپنے اثر آفرینی اثر پذیری دے اعتبار نال اپنی انفرادیت اپنی شیرینی حلاوت اور مٹھاس دے اعتبار نال اگر کوئی کتاب ہے تو قرآن کریم ہے. قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں لازم و ملزوم نے. محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مجسم قرآن نے, آپ ناطق قرآن نے, آپ دے قلب اطہر تے اللہ کریم نے قرآن کریم دا نزول فرمایا. موسیٰ علیہ السلام نو تورات تختیاں دی صورت وچ عطا فرمائی, مگر قلب محمد دا یہ مقام ہے کہ اللہ تعالی نے آپ دے قلب اطہر تے قرآن کریم دا ڈائریکٹ نزول فرمایا. میرا یہ دعویٰ ہے کہ پوری کائنات دے اندر سب تو زیادہ پڑھی جانے والی کتاب اللہ دا قرآن. دنیا بھر دیاں کتاباں اکٹھیاں کر لو, چاہے کتنی ادب دی چاشنی ہے, ادب دا مرقع ہے, لیکن ایک بار پڑھن تو بعد دوسری بار طبیعت نہیں چاہتی کہ اس کو دوبارہ پڑھیا جائے. اور اللہ دے قرآن دا اعجاز ہے کہ جتنی بار پڑھو ہر بار اس دی لذت اور حلاوت دے اندر اضافہ ہوتا ہے. پھر یہ بات بڑی اہم ہے کہ یہ صرف کتاب الہی نہیں کلام اللہ ہے. اس دی اثر پذیری دا تذکرہ خود قرآن کریم دے اندر اللہ پاک نے فرمایا کہ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل, اے جڑا قرآن میں تہاڈے تے اتاریا ہے اگر میں پہاڑا تے اتار دیندا
لَرَعَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਪਹਾੜ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ. ਦੂਸਰੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُجِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ وَقُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى. اگر کوئی کتاب ایسی ہوتی جنی وجہ تو پہاڑ چلنا شروع کر دیں دے تے اخوی قرآن ہے. اگر وہ کتاب ایسی ہوتی جدی تلاوت دی وجہ تو قبر میں دفن ہوئے مردے گلاں کرنیاں شروع کر دیندے تے اے ہوئی قرآن. اگر کسی کتاب دی تلاوت دی وجہ تو زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے تے اے ہوئی قرآن. بلکہ سرور انبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم تواڈے وچوں بہتر وہ ہے. معیار کیا ہے بہتری دا؟ جن دا بنگلہ بہت بڑا ہے, ساؤنڈ پارٹی ہے, بہت بڑا منصب دار عہدے دار ہے, گریڈ افسر ہے, ملک دا پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر ہے. اے معیار میرے نبی سونے نے مقرر نہیں کیتا, بلکہ فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اللہ اکبر, سب تو بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے, پڑھے اور پڑھائے, سمجھے اور سمجھائے, خود بھی عمل کرے, لوگوں نو بھی اس کی ترغیب دے. اللہ کے رسول نے فرمایا اے بندہ سب تو بہتر. بلکہ قرآن پڑھنے والے طالب علم دی شان یہ ہے وہ کروں چل پیندا ہے, ارادہ یہ ہے کہ میں مدرسے جا کے اللہ دا قرآن پڑھنا ہے. رب ذوالجلال فرماندے نے او نوری فرشتوں اپنے نورانی پر میرے اس قرآن دے طالب علم دے پیراں تھلے بچھاندے جاؤ. اے زمین تے چل کے نہ جائے, تواڈے نورانی پراں تے چل کے جائے, کیونکہ یہ طالب علم ریاضی دا نہیں, سوکس دا نہیں, فزکس دا نہیں, یہ ڈاکٹری دا طب دا طالب علم نہیں. اس طالب علم دا ارادہ یہ ہے کہ میرا قرآن پڑھنا چاہتا ہے, لہذا اپنے نورانی پر یہ پیرا تھلے بچھا دو. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کیا تواڈے وچوں ایو ہپو احدو کن ایو حدیث ربہو. اچھا تواڈے وچوں کوئی بندہ چاہندا میں اپنے رب نال گلا کراں؟ جی خالق کائنات رب الارباب رب العالمین جو ساری کائنات دا پیدا کرنے والا اور مالک ہے, وہ کوئی بندہ چاہتا ہے میں ہم کلام ہوا؟ یہ بہت بڑا شرف ہے. یہ تہار کے نبی نے بھی حاصل نہیں ہوا. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو انہوں نسخہ دسنا, وہ عمل کرو تو سمجھو تھی اپنے رب نال گلا کر رہے ہو. ایو ہب واحد قوم ایو حد ربہ فلیقرأ القرآن.
ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤਿਲਾਵਤਾਂ ਕਰੇ। ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਮੋਮਿਨ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਹਮ ਕਲਾਮ ਹੁੰਦਾ। ਬਲਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਿਆਰੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੋਮਿਨ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਰਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਉਹਨੇ ਮੰਗਣਾ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ, ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸ਼ਗੂਲ ਹੈ, ਬੜਾ ਮਸਰੂਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਨਬੀ ਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਕੁਝ ਦਿਆਂਗਾ ਜੋ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਕੁਝ ਦਿਆਂਗਾ ਜੋ ਦੂਸਰਿਆਂ ਮੰਗਣਾ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ, ਇਹ ਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਤਾ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਲਾਮ। ਆਓ ਜਰਾ ਸੂਰਾ ਵਾਕਿਆ ਦੀ ਤਰਫ, ਫਲਾ ਉਕਸਿਮੁ ਬਿਲਮਵਾਕਿ ਨੁਜੂਮ ਵਇਨਹੁ ਲਕਸਮੁਨ ਲਉ ਤਅਲਮੂਨਾ ਅਜ਼ੀਰ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਰਿਆਂ ਦੇ ਗਿਰਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਕਸਮ ਮਾਮੂਲੀ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਿਉਂ ਕਸਮ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਹੁ ਲਕੁਰਆਨੁਨ ਕਰੀਮ ਫੀ ਕਿਤਾਬਿਨ ਮਗਨੂਨ ਲਾ ਯਮੱਸੁਹੁ ਇਲਲਲ ਮੁਤਹਰੂਨ ਤਨਜ਼ੀਲੁਮ ਮਿਰ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਹੈ, ਕਰੀਮ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ, ਔਰ ਇਹ ਪੋਸ਼ੀਦਾ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੋਹੇ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਇੰਨਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾ ਯਮੱਸੁਹੁ ਇਲਲਲ ਮੁਤਹਰੂਨ, ਇਹਨੂੰ ਸਿਵਾਏ ਪਾਕ ਬਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਹੱਥ ਨਾ ਲਗਾਉਣ, ਨਾਪਾਕੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ, ਜਨਾਬਤ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਵਜੂਦ ਪਾਕ ਨਹੀਂ, ਐਸੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਨ ਦੀ ਔਰ ਇਸ ਨੂੰ ਛੂਹਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਇਆ ਹੈ? ਤਨਜ਼ੀਲੁਮ ਮਿਨ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੂਰਾ ਯਾਸੀਨ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਤਨਜ਼ੀਲ ਅਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ਿਰ ਰਹੀਮ, ਇਹ ਨਿਹਾਇਤ ਮਿਹਰਬਾਨ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਮੀਮ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਲਾਰੈਬ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਜੋ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਸਾਹਿਬਾਨੇ ਤਕਵਾ ਨੇ। ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਨੂਰਾਨੀ ਸ਼ੀਸ਼ਾ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਨੂਰਾਨੀ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਰੱਬ ਦਾ ਰਾਹ ਵਖਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰ ਪਏ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜੰਨਤ ਜਾਵੇ। ਇਹਸਾਨ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੀਤੇ ਉਪਰ ਐਲੇ ਇਮਾਨਾ, ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੂਜਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਆਈਆਂ। ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਆਮਿਲ ਬਣਾਏ, ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਹਿਬ ਕੁਰਾਨ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਕਰੇ।
ए दोवें जिन्नात आईया उन्हां पाईया ने सब भले आईया इन्हां दुआं दा दामन फड़िया ते रहमत चढ़िया लाईया जिस सीने ते उतरिया है वह सीना सीनिया का सरदार ते जिस शहर च उतरिया है वह मदीना सारे शहर का सरदार अल्लाह अकबर ना साहिबे कुरान दा कोई मुकाबला है ना अल्लाह दे कुरान दा कोई मुकाबला है उतारण वाली जात रब्बुल आलमीन है और जिस सोने दे नाज़िल फरमाया और रहमतुल लिल आलमीन है और जेड़ी किताब उतारी है वो हुदल लिल मुत्तकीन है अल्लाह अकबर وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ انسان دی روحانی جسمانی بیماریاں دا اللہ دا تجویز کردا آخری نسخہ شافیہ یعنی اکثیر نسخہ बीमारी जिस्मानी होवे रूहानी होवे नजरियाती होवे एतकादी होवे सिरी होवे या जाहरी होवे जाहरी होवे या बातनी होवे कुरान ने हर बीमारी का इलाज पेश किया और मुआलिज कौन ने तबीबे रूहानी कौन ने महबूबे सुबहानी ते समदानी कौन ने जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह इस वास्ते अल्लाह का साढ़े ते बहुत बड़ा एहसान है कि जिसने सानू कुरान जैसी किताब अता फरमाई जो बतौरे सिलेबस बतौरे जाबता बतौरे आईन बतौरे दस्तूरे हयात अल्लाह ताला दा आखिरी तजवीज करदा नुस्खा नौए इंसानी ते अल्लाह ने इनाम फरमाया है कि क्यामत दे दिन तक इस मेरे जाबते और कानून ते तुसा चल रहे और मेरे आखिरी इरसाल करदा पैगंबर खातमुन नबीयीन रहमतुल आलमीन हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम दी हिदायत आप दे इरशादात आप दी रहनुमाई आप दी मुक्तदाई और आप दी पेशवाई दे अंदर चल रहे हैं तो फिर तुहाडा अंजाम क्या है जन्नत दिया बहारां तुहाडा इंतजार कर रही है अल्लाह अकबर कुरान भी आला और साहिब कुरान भी जिवें कुरान दी कोई मिसाल नहीं एवें आमना दे लाल दी भी कोई मिसाल नहीं सोना बोले तो शरीयत बनती है दीन बनता है साडा आईने हयात बनता है साडा दस्तूरे जिंदगी बनता है साडा जाबता है हयात बनता है सोने दी हरकातों सकनात साडी शरीयत है अल्लाह अकबर इस वास्ते आप भी बेमिसाल और बाकमाल ने और आप ते उतरने वाला कलाम भी बेमिसाल और बाकमाल है अल्लाह अकबर रब्बे जुल जलाल वाले कलाम ने कितना बड़ा साढ़े ते एहसान किया है हुण कयामत तक कोई दूसरी शरीयत दूसरा आईन दूसरा दस्तूर काबिले कबूल नहीं इत्थे जमहूरियत नहीं चल सकती इत्थे लिबरलिज्म नहीं चल सकता इत्थे अपनी मर्जी दे खुद साख्ता कवानीन नहीं चल सकते ए नजरियाती ममलकत पाकिस्तान जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम ते मर्ज़ वजूद चाहिए
इथे कानून चलेगा ते कमली वाले दा चलेगा। कहो सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर। तो रब्बुल जलाल वल इकराम ने सानू एक मुकम्मल जात हयात अता फरमा दिता है, और अमल करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया है, यानी आपने हर अंदाज, हर पहलू, हर उसलूब अमली तौर पर, प्रैक्टिकली तौर पर साढ़े सामने अमल करके पेश कर दिता है कि ऐ जे इस्लाम, ऐ जे दीन, ऐ जे शरीयत, तुसा कयामत दे दिन तक एदे ते चल रहे। तरक तो फीकुम अमरैन लन तजिल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नतु रसूल। मैं तुहाडे विच दो चीजा छड़ के जा रहा, एक अल्लाह का कुरान और एक अपना फरमान, अपनी सुन्नत। अगर तुसी इन्हां दोवां नूं अपना लोगे तो कमली वाले ने शोल्टी दिती, जमानत दिती सादिक और मसदूक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि लन तज़िल्लु, तुसी कदे भी गुमराह नहीं होवो। तो जिन्ना असी कुरान तो दूर होवांगे उन्ने साडे वास्ते मसाइल पैदा होंगे। हुण ते हिंदुस्तान के अंदर भी वो हिंदू जो इस्लाम दुश्मनी विच बहुत अगे जा चुके सन, बहाने बहाने नाल मुसलमाना दियां अजाना बंद करवाइया गई, मस्जिदां नूं ताले लगाए गए, नमाजियां नूं परेशान किया गया, जुल्म सितम तोड़े गए, हुदूद कयूद का पाबंद बनाया गया, आईन और दस्तूर के अंदर अकलीतां दे बड़े जुल्म किए गए। अज अल्लाह ताला दा अजाब आया है, हर रोज 15,000 तो ज्यादा लोग मर रहे हैं। और हुण क्या है, मैं ताजा फ्रेश रिपोर्ट दे रहा मीडिया के हवाले नाल, अखबारात रसायल और जराइद की रोशनी में जो लेटेस्ट खबर ने उदे मुताबिक इस वक्त लख तो उत्ते हिंदू मुसलमान हो चुके हैं, और उन्होंने पंडित अपने मंदिरों को बंद कर रहे ने, जेड़े मस्जिद बंद करते सन। अल्लाह ने कहा मेनू रब ना क्या जे मेरे घर, मेरे घर बंद करना चाहते हो, अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये अल्लाह के घर ने, फला तबु माल्लाह अहदा, इतने मेरा जिक्र होगा, इतने मेरे तस्करे होंगे, इतनी मेरी तौहीद का बाज होगा, इतने मेरी रबूबीयत के डंके वजणगे, इतने मेरी तौहीद की दावत दी जाएगी। जो मेरा घर बंद करना चाहेगा मैं तुहाडे मंदिर बंद करा देंगा। अल्लाह अकबर, इथों तक मेरा कहर तुहाडे ते नाजर होवेगा, तुहानूं घर विच मरना नसीब नहीं होवेगा, हस्पताल का बैड नसीब नहीं होवेगा, सड़कां ते तड़पते होए आखिरी वक्त दे अंदर तुसी मर जाओगे। मेरे इस्लाम की मुखालफत ना करो, मैं इरादा कर चुकिया, मैं ऐलान कर चुकिया, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु वलद्दीन कुल्लिही वकफा बिल्लाही शहीदा। मैं तो वादा कर चुकिया कुरान करीम के अंदर, मैं अपने महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीन नू, इस इस्लाम नू, इस शरीयत मुहम्मदी नू, इस मुकम्मल ज़ात हयात नू पूरी दुनिया के उत्ते गालिब करके विखाना। और तुहानू मैं दसना चाहता कि साडा गुआंढी बड़ा बुरा है, अंदर गुआंढी चंद्रा होवे ना, भैड़ा होवे, चंद्रा होवे ते वो सुकून तबाह कर देता है। इस वास्ते घर बनाण तो पहला पहला गुआंढ वेख लिया करो, हमसाया कैसा है। असी उहदे नाल हमदर्दी दा, दोस्ती दा हाथ वधाने आ, वो दुश्मनी ते उतर आउंदा। जदों पहली लहर आई
करोना दी ते यूरोपीन ममालिक दी तरफों वैक्सीन दी एड आई सिर्फ इंडिया वास्ते नहीं, इंडिया नू चौधरी बनाया गया कि लो जी तुहाडा भी हिस्सा है, लाल लाल छोटे ममालिक ने यह वैक्सीन उन्होंने भी देनी, मगर उस जालम ने किसे हमसाए मुल्क नू नहीं दी, पाकिस्तान नू एक डोज भी नहीं दी, मगर उहदे ते वक्त आया तो पाकिस्तान के हुक्मरान ने कह दिता कि जनाब साडी हर किस्म की मदद हाजिर है। अल्लाह अकबर, ऐस अखलाक तो मुतासर हो के नौजवान तबका न्यू जनरेशन इस्लाम की तरफ आ रहा कि वेखो इन्हों का की किरदार है और पाकिस्तान के मुसलमानों का की किरदार है। मंदिर बंद हो रहे ने, हुण हिंदू पंडित कह रहे ने कि मस्जिद में जाओ ते अल्लाह का कुरान पढ़ो, उन्होंने पता है पनाह मिलनी है ते रब दे कलाम नाल मिलनी है, फिर कहिंदे ने अपने रब अगे दुआ करो साडे हाल ते रहम करे, और इहदा इक्को ही इलाज है कि तुसी दायरा इस्लाम में आ जाओ। अगर तुसी इस्लाम में आ जाओगे अमन पा जाओगे, हर किस्म की मुसीबतों अल्लाह निजात अता फरमाए। मैं एक ताज़ा रिपोर्ट देना चाहना, इस साल के अंदर यानी पिछले फरवरी तो करोना शुरू होया, तकरीबन सवा साल हो गया ये आलमी वबा बन चुकी और करोना बंदा लुकमय अजल बन चुके है, और इस वक्त तीसरी लहर का सी शिकार। सऊदिया की रिपोर्ट है 1 करोड़ तो उत्ते हाजी और कोई 70-75 लाख उमरा जायरीन आए ने साल के अंदर अंदर, उन्होंने कहा एक हाजी एक भी उमरा करने वाले के अंदर सानू करोना साबित नहीं हो सकिया। अल्लाह अकबर, इतने तो आके लोग मिटते ने अल्लाह के घर में। मैं कहना जो तो बंदा सजदे पै जांदा है, यह हालत एक ऐसी है हसीन तजली इबादत दी, इबादत का खूबसूरत मंजर जब मोमिन अल्लाह दे बड़ा करीब हो जाता है वो हसीन सूरत सजदे दी, और उस वक्त जो कहता है कि सुबहाना रब्बी अल आला, आप नीवा हो गया उसकी ऊंचाई का ऐलान कर दे कि मेरा रब पाक भी है और बुलंदो बाला और बुजुर्ग तर भी है। अल्लाह अकबर, इन समय लो अपनी बोली च उचिया, तेरे ना उच्चा कोई नहीं, मेरे ना नीवा कोई नहीं। अल्लाह अकबर, सुबहाना रब्बी अल आला। और याद रखो इहदा बेहतरीन इलाज वैक्सीन नहीं, दसा अल्लाह दे कुरान को पूछ के दसने, और एक बहुत बड़े तौहीद दे मुबल्ले जिन्होंने अल्लाह की तौहीद वास्ते बड़ी मार खाधी, बड़े सताया गया, ये पहले रसूल ने, याद रखो नबी किन्ने ने, नबी किन्ने 113 नबी थे, 1,24,000 मोहतरम कारी साहब रसूल 313। अच्छा एक कुलिया याद रखा दे गला गला में तीन जी गला याद रखनी चाहिए ने, हर नबी रसूल नहीं हुंदा, हर नबी ते हर रसूल नबी जरूर हुंदा है, नबी जड़े ने रसूल दे मतहत आउंदे ने, उस रसूल दी शरीयत दी दावत देंदे ने, तो रसूल कितने ने 313, और पहले रसूल कौन ने, हजरत नूह अलैहि सलाम। अल्लाह अकबर, अल्लाह की तौहीद की इन्नी लंबी दावत दी कि ना अरसा 10 साल 15 साल 20 साल 50 साल इन्ना कुछ ही करिए ना
ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹ ਲੋਕ ਤਸਲੀਮ ਨਾ ਕਰਨ ਦਾ ਵਜ੍ਹਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੱਖ ਨਾ ਰਹਿ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਮਰ ਗਾਲ ਛੜੀਏ ਔਰ ਮੈਨੂੰ 50 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਚਿੱਟੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮਾਗ ਨਹੀਂ ਮੋੜੀ ਮਗਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਨੂਹ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰਫ ਦੇ ਨੂਹ ਦਾ ਮਾਨਾ ਨੋਹਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਖੌਫ ਨਾਲ ਰੋਣੇ ਵਾਲਾ ਨਾਮ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਬਦੁਲ ਗਫਾਰ ਹੈ ਜੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਗੱਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਸੂਰਤ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਸੂਰਾ ਨੂਹ ਇਹ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ اللہ اکبر استغفروا ربکم استغفروا ربکم انہو کان غفارا اے اپنے رب کو معافیاں منگو اپنے گناہوں دی بخشش طلب کرو او بخشن ہارے کی فائدہ ہوئے گا استغفار کرن دا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਤਰਲੇ ਮਾਰੋਗੇ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਫੀਆਂ ਮੰਗੋਗੇ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲ ਤੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤਾਂ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਦੇਖ ਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੰਗ ਕੀਆ ਬੁੱਤੋਂ ਨੇ ਤੋ ਖੁਦਾ ਯਾਦ ਆਇਆ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਯਾਦ ਆਇਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਕਤ ਇਹਦਾ ਜ਼ੋਰ ਯੂਰਪ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਰਾਂਸ ਮੁਲਕ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਹਿਜਾਬ ਛੀਨੇ ਨਕਾਬ ਉਤਾਰੇ ਕਿ ਬੇਪਰਦਾ ਹੋ ਕਰ ਚਲੋ ਤੁਮੇ ਪਰਦਾ ਕਰਨੇ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਉਹ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਹਿਜਾਬ ਉਤਾਰੇ ਜੇ ਨਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਨਕ ਪਵਾਵਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾ ਆਖੇ ਚਾਹੇ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਛੱਡੋ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਸ਼ਫਾਵਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਇਹ ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੌਬਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਰਜੂਏ ਇਲੱਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਨਾਬਤੇ ਇਲੱਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁਲਤਜੀ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਉਸਨੂੰ ਹਰ ਸ਼ਰ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਦੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹਕਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚਾ ਵਾਕਿਆ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਖਾਤੂਨ ਖੁਦ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਲੰਡਨ ਦੇ ਮਜ਼ਾਫਾਤ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਸਾਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਖੁਦ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪੁਰਕਸ਼ਿਸ਼ ਸੂਰਤ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਰੰਗਤ ਵੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਨਕੂਸ਼ ਵੀ ਜਜ਼ਬੇ ਨਜ਼ਰ ਨੇ ਪੁਰਕਸ਼ਿਸ਼ ਨੇ ਜਵਾਨੀ ਵੀ ਸੀ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਵੀ ਸੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਮਾਰਕੀਟ ਚਲੀ ਗਈ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਰਾ ਲੇਟ ਗਈ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵਿਰਾਨੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਅਕਸਰ ਹਮਸ਼ੀ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਹਸੀਨ ਔਰਤ ਅਗਰ ਗੁਜ਼ਰੀਏ ਲੁੱਟ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇੱਫਤ ਨੂੰ ਤਾਰ ਤਾਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਫਿਰ ਕਤਲ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਹਿੰਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ ਹਨੇਰਾ ਚ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਚਾਂਗੀ ਇਹ ਰਸਤਾ ਬੜਾ ਪੁਰ ਖਤਰ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਬਸ਼ੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਚਾਦਰ ਵੀ ਤਾਰ ਤਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਤਲ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬਿਲ ਆਖਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਸਰੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਤੱਕ ਤਵੱਕਲ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਪਈ ਮਗਰ ਮੈਂ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ
ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਆਈ ਜਿੱਥੇ ਵੀਰਾਨਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਜਵਾਨ ਹਬਸ਼ੀ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਦਰੂਰ ਪੜ੍ਹਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਪੜ੍ਹਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤੱਕ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਲਾਮਤੀ ਨਾਲ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ। ਸੁਬਹ ਅਖਬਾਰ ਵੇਖੀ, ਅਜਿਹੇ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਸਾਂ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰਦਾਤ ਉਸ ਹਬਸ਼ੀ ਨੇ ਕੀਤੀ, ਇੱਕ ਖਾਤੂਨ ਉਹਨੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਐਸਾ ਇਤਫਾਕ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਸਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਔਰ ਅਖਬਾਰ 'ਤੇ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਂ ਥਾਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਬੰਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਈ ਖਬਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹਸੀਨਾ ਵੀ ਹਾਂ, ਜਵਾਨ ਵੀ ਹਾਂ, ਹਰ ਹੁਸਨ ਦੀ ਸਿਫਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਥਾਣੇ 'ਤੇ ਜਾਵਾਂ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਦੱਸੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਮੈਂ ਉਸ ਮਤਲੂਬਾ ਥਾਣੇ ਪਹੁੰਚੀ ਔਰ ਥਾਣੇਦਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫਲਾਂ ਹਬਸ਼ੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਲਿਆਏ ਹੋ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨੀ। ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਈ ਔਰ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਤੂੰ ਔਰਤ ਕਤਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਗੁਜ਼ਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਦੇਖਣਾ ਮੈਂ ਖੂਬ ਰੂਹ ਵੀ ਹਾਂ, ਜਵਾਨ ਵੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੀਤਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਇਕੱਲੀ ਨਹੀਂ ਸੈਨਾ, ਤੇਰੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਦੋ ਗਨ ਮੈਨ ਸਨ, ਮੈਂ ਵੀ ਬੜਾ ਬਹਾਦਰ ਅਤੇ ਜਵਾਨ ਹਾਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਫੁੱਟ ਉੱਚੇ ਸਨ, ਮੇਰੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਅੱਖ ਭਰ ਕੇ ਵੀ ਵੇਖਾਂ, ਤੋ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਤਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕਾਮੋਕਿਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਸਲਫੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਦੀ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੈਠਕ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੀ ਫਲਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਦੀ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਘਰ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤਾਲਾ ਮਾਰਾਂਗੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸਬੂਤ ਕਰ। ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਚੋਰ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਾ ਸੁਣ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਅਗਲਾ ਵੀ ਮੌਕਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਗੋਲਡਨ ਚਾਂਸ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ, ਅਸੀਂ ਲੁੱਟ ਲੈਣ। ਇਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਆਪਣੇ ਗੈਂਗ ਦੇ ਬੰਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਆਵੇ ਅਤੇ ਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਪਸ ਚਲਾ ਗਏ, ਕਦੀ ਰਾਤ ਦੇ 11 ਵਜੇ, ਕਦੀ 12 ਵਜੇ, ਕਦੀ 1 ਵਜੇ, 3 ਦਿਨ ਮੁਸਲਸਲ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਫੁਰਦਾ ਪਿਆ। ਹੱਤਾ ਕਿ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿਦ ਫੈਮਿਲੀ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਨੰਗਿਆ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਇਹ ਖਲਸ਼ ਬੜੀ ਹੈ, ਗੱਲ ਕੀ ਪੁੱਛਾਂ ਦੱਸੇ? ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਮੇਰੇ, ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ 'ਤੇ ਗਏ ਸੋ, ਆ ਗਏ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਗਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇਹ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਖਿਲਾਰ ਗਏ ਸੋ? ਗਾਰਡ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਭਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਸਨ ਜਨਾਬ, ਬੜੇ ਜਵਾਨ ਮੁੱਛਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੀ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋਤੇ ਰਹੇ, 3 ਦਿਨ ਗਏ ਅਸੀਂ ਲੁੱਟਣ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਡਾ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਖਿਲਾ ਰਿਹਾ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਗਿਆ ਸੀ। ਐਤਲ ਕੁਰਸੀ 3 ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਫੂਕ ਲਗਾਈ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਆਪੇ ਹੀ ਮੁਆਫਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਉਹ ਬਿਤ ਉਹ ਗਾਰਡ ਹੈ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਬਾਡੀ ਗਾਰਡ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਡੀ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਾਫੀ, ਗਾਰਡ ਉਹ ਕਾਫੀ, ਦ ਗਾਰਡ ਇਜ਼ ਵਨ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਰੱਬ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਹੋਵੇ। فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ اللہ کہتے ہیں جڑا میرے تے بھروسہ کرتا ہے، میرے تے توکل کرتا ہے، ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਹਾਂ, ਦੂਜੇ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਅਰਸ਼ੇ ਅਜ਼ੀਮ ਦਾ ਰੱਬ ਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਉਹ ਆਪ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਵਲਕਦ ਆਤੈਨਾ ਕਾਲ ਸਬਅਨ ਮਿਨਲ ਮਸਾਨੀ ਵਲ ਕੁਰਾਨ ਅਲ ਅਜ਼ੀਮ
ते जिस सोने दे कल्बे अतहर ते कुरान नाजिल फरमाया है ओ साहिब खुल के अजीम नून वल कलम वमा यस्तरून मा अंत बिनिमत रब्बिका बिमजनून व इन्न लका लअजरन गैर ममनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। अल्लाह अकबर। ए कुरान करीम है, ए उतारन वाला भी करीम है। अल्लाह अकबर। करीम ही नहीं, अरहमुर राहिमीन है और रब्बुल आलमीन है। अल्लाह अकबर कबीरा। कैसा प्यारा कलाम अल्लाह ने सुन दिता है। सूरह यासीन के अंदर फरमाया तनजील अल अज़ीज़ुर रहीम, उस रहीम मेहरबान खुदा वल्लों उतारिया गया है। ए केड़ा कुरान है? यासीन वल कुरआनिल हकीम। ए कुरान हकीम है यानी दाना है। और इकबाल की कहते ने गर तुम्हें खाई मुसलमान जीस्तन मेस्त मुमकिन जुल्मा कुरान जीस्तन। जे तू मुसलमान बन के जिंदा रहना चाहना है तो फिर कुरान तो बगैर तू मुसलमान बन सकता ही नहीं। कुरान दे साए थले आ जाओ, महफूज हो जाओगे। कुरान जमानत देता है तुम्हारी दुनिया की कामयाबी दी भी और आखिरत की कामयाबी दी भी। कुरान एक ऐसा मोहसिन है, कुरान एक ऐसा मुखलिस दोस्त है। ये जिंदगी में अगर साथी बना लीए तो फिर कबर दिया हनेरिया में भी आके साथ देता है और कयामत के दिन भी ये साथ देगा। अल्लाह रसूल ने फरमाया इकराउल कुरान, इकराउल कुरान, लोगों कुरान पढ़या करो। फइन्नहु याती यौमल कियामत शफीयन लिअसहाबिही। ए कियामत दे दिन अपने पढ़ने वाले वास्ते, अमल करने वाले वास्ते अल्लाह की अदालत के अंदर सफारशी बन के आए। अल्लाहु अकबर कबीरा। कहे कुरान, कभी कुरान की कोई गल सुन भी लिया करो, कद कुरान की मन भी लिया करो। कहे कुरान जो नाल खुदा दे और शिरक कमाओ कोई, इन शिरका लज़ुल्म अज़ीम। कहे कुरान नाल खुदा दे और शिरक कमाओ कोई, भज भज वड़न शिरक दी कच्ची पर मार खुदा दी होई। कहे कुरान ज़िना ना करना ते रब सच्चे थी डरना, ए आखने ऐसा करना करना और याद न रह गया मरना। अल्लाह अकबर। कहे कुरान जो तिया पैड़ा ते बीवियां सतर बिठाओ, ए आखन। अल्लाह अकबर। ए उल्टी खुल यो नानू देवन तुसी बेशक टुर फिर आओ। अल्लाह सानू कुरान दा आमिल बना। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो अपने दौरे खिलाफत दे अंदर कुरान दी तालीम दा कितना इत्माम फरमाया। पिंडा विच शहरा विच कुरान दे मुअल्लिम
और कारी मुकर्र किए और उन्हां दा एक डायरेक्टर मुकर्र किया जिसका नाम सफियान है। और आपने सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह आले, सूरह मायदा, सूरह हज और सूरह नूर लाजमी करार दिती कि जो ये सूरत याद नहीं करेगा उसको सजा दिती जाए। आज भी तो उम्र ऐसे रोशनी में लाया करो, तलवार लेके चले है, इरादे नापाक ने पैगंबर इस्लाम नौजुबिल्ला में कत्ल कर देना है, आज मैं पैंटा मुका देना है, मैं ये कर देना है, मैं वो कर देना है, तलवार दी तार तेज कीती है, जहर बुझाई है, इरादा लेके घरों चल पिया है, फरिश्ते दुआइयां दे रहे ने, या अल्लाह खैर होवे तेरे नबी सोने दी। चुप रहो फरिश्ते अल्लाह पाक फरमावंदा हिकमत साडी दा तुसां पेत नियामदा ए मोमिन हो मुर्सी जेड़ा मारन प्या जामदा तोड़ सुटे कायज ए तौन कुफार दी। अल्लाह अकबर। गैर मुशरक बन के आया, मवाहिद बन के गया, दुश्मन बन के आया, दोस्त बन के, सिर्फ दोस्त बन के ही नहीं, जहां फरोश बन के, सरफरोश बन के। अल्लाह अकबर। ऐसे नहीं अल्लाह रसूल ने फरमाया अल्फारिक बैन अल हक वल बातिल, उमर जिथे खड़ा हो जाता है हक ते बातिल दे नखेड़े हो जाए। इसे तरह कुरान भी अल्लाह ने फरमाया फुरकान है तबारक अल्लज़ी नज़ल अल-फुरकान अला अब्दी लियकून लिल-आलमीन नज़ीरा। ओ कुरान है जो हक और बातल का इम्तियाज पैदा कर देता है, पहचान पैदा करता है कि हक ए है बातल ए है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी ए सूरह काफ़े वो सूरह फुरकान सी, सूरह काफ दा इब्तदाइया पहली आयत करीमा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिल किताब वलम यजअल लहु इवजा। सब तारीफा उस अल्लाह वास्ते जिसने ऐसी किताब उतारी है लम यजअल लहु इवजा, जिदे विच टेढ़पन वाल विंग है ही कोई नहीं, बल्कि ए ते बंदियां दे वाल कट देंदा। बड़े बड़े जालिम सितमगर और चोर डाकू राहजन लुटेरे आए, कुरान दा छट्टा रहमत दा वजह है, जिंदगी दे अंदर इनकलाब आ गया है, जिंदगी दे जाविये बदल गए ने, जिंदगी का रुख चेंज हो गया है। अल्लाह अकबर। ए अल्लाह दे कुरान और साहिब कुरान दी तालीम दियां बरकतां कि रब्बे जुल जलाल ने पस्तियां में गिरी हुई कौम नूं बुलंदियां तक पहुंचाया है। अरब दे बदवी, अरब दे बदवी ऊंट चराने वाले गल्लाबान अरब ते नहीं पूरे अजम के उत्ते छा गए। अल्लाह अकबर। कैसे मुसलमान ने, कैसा पैगंबर है, कैसा रहनुमा है, कैसा पीरे हुदा है, कैसा मुक्तदा है, कैसा लीडर है, कैसा मुस्लिह है, कैसा रिफॉर्मर है। और मुर्शद कहते ना ऐंजदा होना चाहिए जेड़ा सोना लोगों को कुछ नहीं मंगता, हर शायद लोगों में जुड़ दे। तो ऐसा नबी, ऐसा राहबर अल्लाह ने उन्हें खुश नसीब लोगों को अता फरमाया। कैसा के आयात खुदा जिब्रील तू जाओ, के आयात खुदा जिब्रील तू जाओ, जाके सोने नू ले आए अर्श सजदाई नहीं।
दिल नबी दे प्यार को लजदाई नहीं, ओ दिल नबी दे प्यार को लजदाई नहीं, मैनू एहो जिहा सोना कोई लभदाई अल्लाह अकबर। और मेरे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, मेरे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं, किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं, ओ दिल नबी दे नजारे को रजदा ही नहीं। कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सालम बड़ा सोहना कुरान पढ़ते सन। मौला अबी हुज़ैफा यानी हजरत अबू हुज़ैफा दे आजाद करदा होया, एक रात उम्मुल मोमिनीन घरों बाहर गई, जरा लेट हो गई, ताखीर हो गई। अल्लाह के रसूल ने पूछा, ऐशा इन्नी देर लगा दीती? या रसूल की दसा, मैं गली चो गुजर गया, गुजर रही सर, सालम अपने घर में कुरान पढ़ रहा सी, एडी मीठी ते प्यारी आवाज, इन्ना सोहना अंदाज, या रसूल अल्लाह मेरा दिल ही नहीं सी करता तो हल्ला, मैं देर तक खड़ी अल्लाह का कुरान सुन रही। आपने पैरी जुत्ती नहीं पाई, रावी कहता है चादर घिसरती जा रही है, इन्ना जौक है कुरान सुन दा कि मैं भी सालम दा कुरान सुन। इंडिया दा एक अदाकार है नील कपूर, फिल्म भी नजर आपको पता होगा, मैं अखबार तो पढ़िया है, बहुत बड़ा अदाकार है, कई अवार्ड उन्हें हासिल किए। उसका इंटरव्यू जियो वाले ने लिया, साढ़े पाकिस्तान का चैनल है जियो, उन्होंने बड़े अजीब इंकशाफ किए। नील कपूर ने पूछा, पाकिस्तान जाना चाहते हो? अंदर बड़ी चाहते कि किसी वक्त पाकिस्तान जावा, अगर तो मैं इंडिया के अंदर बैठा हूँ, मगर बेशुमार कुरान दे उलमा और कारी जिन्हां नाल मेरा हर वक्त राबता रहिंदा है, मैं कुरान दे बारे सवाल करता है। और बेजा कहिंदा है, मैं हाफिज सईद साहब तुम भी बड़ा मुतासर, हाफिज सईद साहब तो बड़ा मुतासर, आज तो दोस्त 23 साल पहले मेरी उन्होंने मुलाकात हुई है और मैं चाहना कि फिर मैं जल्दी मुलाकात कर। देख लो गैर मुस्लिम भी कुरान में मोहब्बत कर रहे हैं। तड़ा तड़ इस्लाम में दायित्व खोलो न फी दीन अल्लाह अफवाजा। इंशाअल्लाह इस सदी के अंदर भी अल्लाह ने उरूज अता करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हर सदी के अंदर अल्लाह कोई मुजद्दद पैदा करेगा और इस्लाम को उरूज मिलेगा हर सदी के अंदर। और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह वो हिंदुस्तान वाली हदीस जड़ी है ना, वो वक्त करीब आ गया है गजवाए हिंद। और देखो कि इस वक्त जुग्राफियाई एतबार नाल जो पाकिस्तान की हैसियत है, दुनिया की सुपर ताकत जड़ा जी, मैं गारा में सुई पई हो तो भी लभ लेना, तो कई साल जमीन दरिया उसामा नहीं लगा, वो प्रोग्राम लैके आया जी चंद घंटे की मारे अफगानिस्तान, फिर मैं पाकिस्तान से हमला करना है, फिर मैं अगे खलीज फारस तक जाना है गर्म पानिया तक। अल्लाह क्या तेरे इतने ठंडे कर लेने, 20 साल लित्र खाते ने, मूह काला कराया सुपर ताकत ने, अल्लाह बनवाया है। मैं चाहना तो चिड़िया को बाज बनवा देना, ठीक है मियां मोहम्मद बख्शी है ना, घूमी बैठी ही सी जी, उन्हें नजर मारी उत्ते बाज पे उड़ गए,
ਉਸਾ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਬਚਦੀ। ਥੱਲੇ ਵੇਖਿਆ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਖੜਾ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਚੋਂ ਕੱਢਿਆ, ਉਹ ਸ਼ਿਸ਼ਤ ਬਣ ਲਿਆ। ਫੁੱਗੀ ਵਿਚਾਰੀ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਾਲ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਤੁਲ ਬਚਾਉਣ ਤੇ ਆਵੇ ਦੇ ਮਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਉੱਤੇ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਥੱਲੇ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਬਚਾਏ ਤੇ ਬਚਣੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਆਇਆ ਅਬਰਾ, ਕਿਉਂ ਬਈ ਫੌਜ ਵੀ ਹਾਥੀਆਂ ਦੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਹਰਮ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਸ ਹਾਥੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਬਰਾ ਅਸ਼ਰਮ ਗਵਰਨਰ ਯਮਨ ਈਸਾਈ ਗਵਰਨਰ ਜਿਸ ਹਾਥੀ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ, ਉਸ ਹਾਥੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮਹਿਮੂਦ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਸੂਰੇ ਮਾਰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਰਮ ਦੀ ਹੱਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਸਿਰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਸਜਦੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ ਜਾਨਵਰ, ਪਰ ਅਸਲ ਜਾਨਵਰ ਤੂੰ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਦਰਾਮਦਾਰੀ ਪਤਾ। ਪਿਛਾ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੌੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਹਦੂਦ ਹਰਮ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਜਦੇ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਅੱਲਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇਗਾ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਪਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਬੇਹਰਮਤੀ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ ਆਏ, ਉਹ ਖੈਮਾ ਸ਼ਾਹੀ ਲਗਾ ਕੇ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਅੰਦਰ ਦੱਸਿਆ ਅਹਿਲਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਜਨਾਬ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਬਾਮਜਾਦ ਸ਼ਖਸ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇਹ ਕਾਬੇ ਦਾ ਮੁਤਵੱਲੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਸੋਚਿਆ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਬਣ ਗਈ, ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਤਰਲਾ ਮਾਰਨਾ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਕੰਮ ਪੜਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਨਾ ਟਾਇਆ ਇਹਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਬਰ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਨੇ ਉੱਥੇ ਮੰਤਾ ਮਨੌਤੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਚੰਡੀ ਗੱਡੀ ਪੱਲੇ ਕੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਸਫ਼ਰ ਗਲਤ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦਿੱਤਾ, ਇਸਤਿਕਬਾਲ ਕੀਤਾ, ਆਓ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ। ਹਾਂਜੀ ਕਿਵੇਂ ਆਉਣਾ ਹੋਇਆ? ਉਹ ਜੀ ਗੱਲ ਇਵੇਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਊਂਟ ਫੜ ਲੈ, ਉਹ ਮੈਂ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਫਸੋਸ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਆ ਏਡਾ ਦਾਨਿਸ਼ਵਰ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਅਕਲ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਊਂਟਾਂ ਦੀ ਪਈ, ਇਹ ਮੈਂ ਬੈਤੁੱਲਾ ਗਿਰਾਉਣ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਬਲਾ ਹੈ? ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ, ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਮਾਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਆ ਮੈਂ ਮਾਲਕ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਮੰਗਣੀ, ਮੇਰੇ ਊਂਟ ਮੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰੋ, ਰਹਿ ਗਈ ਕਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ, ਉਹ ਜਾਣੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮਾਲਕ ਜਾਣਵਾ, ਉਹ ਆਪੇ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਿਬੜੇਗਾ। ਆਪਣੇ ਊਂਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ। ਸਾਰੇ ਸੀਰਤ ਨਿਗਾਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਪੂਰੇ ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਲਵੀ ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਅਫਰਾਦ ਖਾਨਾ ਘਰ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਤੇ ਚੜ ਜਾਓ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲਓ। ਖੁਦ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਆਏ, ਅੰਦਰ 360 ਹਾਜ਼ਰ ਰਵਾਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਪੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਅਕਲ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈ ਤੇ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਐਸਿਆਈਆਂ ਦੀ ਜਹਾਲਤ ਦੀਆਂ ਉਤਾਰ ਦਿਓ। ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ ਆਇਆ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਛੋਟੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ। 360 ਦੇ 60 ਸਾਰੇ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਕਾਬੇ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਫੜ ਲਿਆ ਤੇ ਅਰਸ਼ਾ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨੰਬਰ ਮਿਲਿਆ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਕੀ ਨੇ, ਯਾ ਰੱਬੀ ਦੇਨੀਆ ਕਾ, ਯਾ ਲਾਤ, ਯਾ ਮਨਾਤ, ਯਾ ਉਜ਼ਾ, ਯਾ ਹੁਬਲ, ਯਾ ਫਲਾਂ, ਯਾ ਫਲਾਂ, ਯਾ ਅਜਮੇਰ ਆਇਆ, ਬਗਦਾਦ ਆਇਆ, ਲਾਹੌਰ ਆਇਆ, ਸਰਹਿੰਦ ਆਇਆ, ਮੁਲਤਾਨ ਆਇਆ, ਪਾਕ ਪਟਨ ਆਇਆ, ਨਹੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕੀਤਾ? ਯਾ ਰੱਬੇ ਲਾ ਅਰਜੂ ਲਹੁਮ ਸਿਵਾ ਕਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਯਾ ਰੱਬੇ ਓ ਮੇਰੇ ਰੱਬਾ, ਲਾ ਅਰਜੂ ਲਹੁਮ ਸਿਵਾ ਕਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਉਮੀਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ।
हर घर वाला अपने घर दियां हिफाजत करदा है। अगर जे असी करूंगा और पर कर दिया मालका तू ते बड़िया ताकत वाला है, अपने घर दी आप ही हिफाजत फरमा ले। अल्लाह अकबर, हिफाजत होई ना। अल्लाह ने फिर लश्कर किवें दे रखे? अल्लाह के लश्कर भी बड़े अजीब ने। इंडिया की एक मस्जिद च कश्मीर का यह वाकया है, चंद दिन का पुलिस का फौजियों का दस्ता आया कि असा नमाज नहीं पढ़न दे। नमाज पढ़ रहे ने, इमाम साहब अगे खड़े हो के किरात फरमा रहे ने। अल्लाह ने फरमाया ए बेईमाना दे दस्ते आ गए ने, मैं भी एक लश्करी कर देना। उते शेर चलदा चलदा आ गया, मस्जिद दे दरवाजे दे अगे बैठ गया। जदों तक नमाज खत्म नहीं होई ए शेर अपनी थां तो उठिया ही नहीं। अल्लाह अकबर, वेखी रब दे लश्कर सलाम फिर गया। वो डरदे नेड़े नहीं आए। और काफर बड़ा मुजदिल होंदा है, काफर कई बंदे अंदर शराबी बड़ा दलेर होंदा, बड़े फखर ना एक गुनाह करना दूजा फखर करना। मुछ मर्द का दर्दी मुछ ना होवे, मुछ नहीं ते कुछ नहीं। शराबा पीनिया बड़ा दलेर होंदा शराबी, किड्डा कु दलेर है। वही आ गई ना वो समझे राबी क्या बोलता है, चंगी वड्डी प्राण पुट्टी ते निगाह वेच और नाली दा पानी मूंह पैन डिया। उत्तों कुत्ते ने वेख्या मेरा वीर इत्थे निगाह पे, उन्हें आके चचड़ा शुरू, मैं सदके जा मेरे होंदे आ तेरा ये हाल होवे। अगर शराबी दलेर होंदा है और शराबी नहीं दलेर होंदा, मेरे नबी का सहाबी दलेर। अबे कुरान अमल करने वाले, साहिब कुरान की इताअत करने वाले कितने दलेर ने कि हजरत उकबा बिन आमिर अफ्रीका के जंगलात के अंदर रात का वक्त है, बड़े दरिंदे ने खूंखार खतरा है जान का, अमीर लश्कर हजरत उकबा इब्ने आमिर रजी अल्लाह तआला नु कहे लश्कर आओ फिक्र ना करो, मैं इहदा बंदोबस्त कर लेना, तुसी आराम दी नींद सवो। एक पहाड़ी की चोटी ते चढ़ गए और आवाज दित्ती और जंगल दे दरिंदो खूंखारो शेरो चीतो मेरी बात गौर नाल कन खोल के सुन लो, असी मुहम्मद अरबी दे गुलाम इत्थे आए हां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहनु असहाबु रसूलिल्लाह फरहलू फरहलू, निकल जाओ असी मुहम्मदी लोग और असा इतने डेरा ला लिया, रात असा गुजारनी, कोई थोड़े विचो इस जंगल सू नजर ना आवे वरना असी फकतल फकतल ना हो असी कतल कर दिया। रावी कहिंदा मैं अपनी अखा नाले मंजर देखे, जंगल दे दरिंदे खूंखार जंगल विचों निकल रहे ने, बच्चे पिछे कतार च लाए ने, जेड़ा बच्चा चल नहीं सकता उन मुंह विच डालिया है, शायद ये कहते हुए जंगल छोड़ रहे ने कि की वफा तूने मुहम्मद से तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे। और तो कुरान ना तालक जोड़ के देख, अल्लाह अकबर, जिन्नी लज्जत कुरान दिए दुनिया की किसी किताब की नहीं। अल्लाह की कह रहा है इन्ना हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक्वम, ए कुरआन जेड़ा राव खांदा है ओ सारिया रावां विचों सिद्धा राह है, इहदे विच कोई वल विंग नहीं, बड़ा आसानी वाला रस्ता है
और कुरान पढ़ना भी आसान है। वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर। जे कुरान की तासीर मालूम करनी है तो मैं तेन हबशे ले चलूं। मेरे नबी सोने दे चचाजाद भाई जाफर तैयार बिन अबी तालिब कारिये कुरान साबिकुल ईमान साबिकुल इस्लाम इस्लाम दे तर्जमान बन के नुमाइंदा बन के दरबारे हबशा दे अंदर नजाशी दे सामने अल्लाह का कुरान तिलावत कर और कुरान ने कैमरा रख के मंजर कशी की थी। وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ। अल्लाह अकबर कुरान सुने अहले दरबार आंसुओं की चढ़िया लग गई ने रो रहे ने अल्लाह अकबर। हजरत इकरमा बहुत बड़े कुरान के मुफस्सर गुजरे उन्होंने कौल है चंद मुफस्सरीन तबका ए उला दे जिन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास सब तो मुतबर ने हजरत इकरमा इमाम जोहरी इमाम कतादा इमाम मकहूल हजरत इकरमा ये सारे बड़े मारूफ हजरत मसरूक मारूफ मुफस्सरी ने कुरान। तो हजरत इकरमा का कौल है कि जेड़ा बंदा सारी जिंदगी कसरत नाल कुरान पढ़ता है ओदी याददाश्त अल्लाह कायम रखेगा। कई होते ना 60 साल की सदरे बतरे हो जाते शायद इतने रखी है उतों भी लगनी आप कितने रखी है घरद्या लड़ाई करनी मैं तो दिती। तो जेड़ा बंदा अपनी याददाश्त और हाफजे को कायम रखना चाहता है वह अल्लाह का कुरान पढ़े इंशाअल्लाह उसका हाफजा कायम रहेगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते ने मैं अपने उस्ताद इमाम वकी अगे शिकवा की इमाम वकी रहमतुल्लाह अलैह अगे मैं शिकायत की थी कि हजरत जी उस्ताद मोहतरम मेरा हाफजा सही नहीं शकौ तो इला वकीन सुवा हिफजी फौसानी इला तरकिल मासी। मेरे उस्ताद मोहतरम इमाम वकी ने कहा बेटा शाफी अगर अपना हाफजा कायम रखना चाहना है अल्लाह की नाफरमानी छोड़ तेरा हाफजा ठीक हो जाए। तो कुरान पढ़ने वाला और हाफजा कायम रहेगा सजदे लंबे करने वाले की बिनाई सही रहेगी आसाम मजबूत रहेंगे पांच वक्त वजू करने वाले ब्लड प्रेशर नहीं होगा जी और अल्लाह ते तवक्कल और भरोसा करने वाले नू कई मर्जा आप ही छड़ जान दिया गल गल दा डाउन ला देना मसला दो किले दूर होता है उन्हें खींच के जेब ते सवार कर लेना इस तरह ना हो जाए उस तरह ना हो जाए मुझे ये खतरा है मुझे वो डर है नहीं अल्लाह ते भरोसा कर व तवक्कल अल्लाह हय्युल कय्यूम अल हय्युल कय्यूम ओ कयूम जाते ओ जिंदा जाते ओदे भरोसा करया कर जो होना है सो होना है तेरी फिक्रमंदी नाल तेरिया सोचा नाल कोई अल्लाह का फैसला बदल नहीं सकता। हाँ अलबत्ता तू अगर अल्लाह से तवक्कल और भरोसा करेगा तो अल्लाह तेनों कई बीमारियां तो बचा रहे। अल्लाह हल तबूर है रात रहे रात पहरा देंदे रहे उस सदके का जकात का माल से अल्लाह के रसूल ने इन्होंने चौकीदारी सौंपी कि अबू हुरैरा तुसा हिफाजत कर। पहली रात ही एक चोर आ गया उन्हें चादर खिला के खजूर पालने शुरू कर आपने पकड़ लिया ओए ये की कर रहे हैं चोरी कर रहे हैं
बेचारा तरले मारन लग पे, मेरी बीवी बच्चे भुखे ने, किन्ने दिन हो गए, फाके की नौबत है, तो मेनु तरस आ। फरमाया अज राती फिर आने छड़ी ना। वो दूसरी रात फिर आ गया, फिर पकड़ लिया, बड़े तरले लाए। उन्हें कहा नहीं, तू जिन्हें भी तरले मारे उस ऐसी जुल्म दी दास्तान सुनाई, तरस आ गया। मोमिन नरम दिल होता है, मोमिन नरम दिल होता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक बड़े रकी कुल करम सर उमर मोमिनी हजरत ऐशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमा दिया ने, इज़ा क़रा अल कुरआन ला यमलिकु ऐ नहीं है। जो मेरे अब्बा अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने कुरान पढ़ते सन, उन्होंने अपने ते अख्तियार ही कोई नहीं रहिंदा, आसमान दियां झड़ियां लग जांदियां सन, कुरान दे औराक भेजदे सन, इन्ना रोंदे सन। कुरान दे मकाम नूं जानदे ने ना, इरफान रखदे ने, विजदान रखदे ने। सैयदना उमर फारूक दे बारे आउंदा है, कान वक्काफन इंदा किताबिल्लाह। कितने भी गुस्से जाए होते जब कोई हवाला दे के अल्लाह के कुरान की ऐत पढ़ता, उत्थे ही रुक जाता, अगे जुरत ना होती गल कर। असी तो कुरान सुनने हदीस और इन्नी बेबाकी का मुजहरा करने, और बस कर सुनया तेरा कुरान, सानू ना यह मसले सुनाया कर। अल्लाह अकबर। हजरत उबई इब्ने काब कहते ने, मैनू अल्लाह के रसूल एक दिन कह लगे, इन्नल्लाह अमरनी अन अकरा अलैकल कुरआन। अल्लाहु अकबर। एक रवायत है अब्दुल्लाह बिन मसूद ने, अब्दुल्लाह मैनू मेरे रब ने हुक्म दिता है मैं तेनों कुरान पढ़ के सुना। अल्लाहु अकबर। हजरत उबई इब्ने काब ने कहा, मेरे रब ने कहा है, उबई नू कहो कुरान पढ़े, तुसी फर्श जमीन ते सुनो, मैं अर्शे मरीन ते सुनो। अगर तो भई उन्हें काम कह दे, या रसूल्ला सम्मानी, अल्लाह मेरा नाम लिया सत्ता आसमाना तो उत्ते, मैं तेरे ही नहीं तेरे बाप का भी लिया है। फजारा फतई ना हो, उन्होंने अखा छम छम बरसन लग पईयां, रोना शुरू कर दिता, मेरा नाम मेरे बाप का नाम रब्बुल आलमीन अर्शे अजीम ते लै रहे। या रसूल्ला तुसी मैनू कहिंदे हो कि मैं कुरान पढ़ा, अलैका अकरा अलैका तुहाडे ते पढ़ा, वालैका उन्जिल अलैका उन्जिला, इहदे उत्तरे ही तुहाडे ते वे ते मैं तुहाडे सामने पढ़ा। फरमाया उहिब्बो अन असमाहू मिन गैरी, मैं पसंद करना कि कोई दूसरा कुरान पढ़े और मैं सुना। अल्लाह अकबर। देख लो कुरान की कितनी शान है। तो मैं की अर्ज कर रहा सा, याद है तीसरी रात आ गई, फिर तरले लैन लग पाया, क्या नहीं आज नहीं दिन छोड़ना, तेरा तो मदीना बन गया रोज, तेरा एक असर है। कहता गल सुन, तेन पहला नहीं देना पड़ेगा, मैं तेरे नुस्खा दसना, फिर तो छेगा। मोमिन लालची होंगे ना नेकी का, हाँ हाँ दस की फार्मूला तेरे को, मैं सारी रात जागता रहना, त्रै बारी आतल कुर्सी पढ़ के ठूक मार जाया कर, कोई चोर मेरे नहीं आएगा। साढ़े कदे बढ़ाए थे साढ़े मौलवी साहब ने, अल्लाह तरीक भुगतना है सैकल से वडेरे ही ने, उन्होंने बेटे कई बार थे जुमा पढ़ आए, नाम तो मैंने इस समय याद नहीं आ रहा। उन्होंने बार दरखत उत्ते सियालपुर रोड से बड़ी बड़ी वड्डियां टालियां सन जो कट दी गई, एक टाली नाल रस्सी नाल सैकल बनिया, अदालत ही टुर गए। वो फैसले की तारीख सी, केस कोई छोटा जहा सी, दो महीने कैद जज ने सुना दी, उतों हथ कड़ी लगी, सीधे जेल सैकल टाली नाल बजाया।
अल्लाहु अकबर। दो महीने तो बाद यही पा के घर आए, कुतरा चार दिन लंघ गए तो साइकिल की लोड़ पी, इधरों वेल उधरों वेल, मुंडिया ने पूछो साइकिल कितने गया, वो घर दिया वेलवा लाया, उन्हें आख्या भाई तुम तरीक जिदन भुगतन गए हो साइकिल तो गए सो तो परत के तुम लियाए तो नहीं, ओहो वो तो मैं टाली ना उत्तर बनया, पर मैनू उम्मीद है जानता नहीं, मैं तीन बारी आयतुल कुर्सी पढ़ के फूकी सी। जोड़े दाल के बंदे की गल कर रहा, अल्लाह अकबर, उथे गए उस हालत जी टाली के नाल ही बजे, लवला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुर अज़ीम। अल्लाह कहिंदा मेरे हवाले कर, हां मेरे नाल वध के कोई हिफाजत करने वाला है, कुरान नाल ताल्लुक जोड़ो, साहिब कुरान की इताअत करो, तो इंशाअल्लाह सत्ते खैरा ने सत्ते खैरा, कुरान पढ़ने वाले दे अगे ना पहाड़ रुकावट बने ना समंदर हायल हो सके, कैसरो किसरा नू ताख्तो ताराज कीता है, ते कुरान दिया बरकता ने कि पूरी दुनिया के उत्ते वो लोग छा गए ने जो छपड़िया का पानी पीन वाले, बकरिया ते ऊंट चराने वाले, चमड़िया के खेमिया च रहने वाले सन, लेकिन जो तो कुरान नाल जुड़े साहिबे कुरान नाल जुड़े तो अल्लाह ताला ने दुनिया भर दियां इज्जत और दौलत उन्होंने कदमों में लिया के रख दी। अल्लाह अकबर। आ मुसलमाना के मीरी कर दयांद दर्शन शाही फकीरी कर दयांद। अल्लाह अकबर। हुक्मराने वो दो सामाने नदाश दस्ते ओ जोज ते वो कुराने नदाश्त। ओ कैसे मुसलमान ने, ओ कैसे अमीर सन, ओ कैसे खलीफा, ओ कैसे अमीर ने कि जिन्हां दे एक हाथ में तलवार हुंदी सी दूसरे हाथ में अल्लाह दा कुरान हुंदा सी। अल्लाह अकबर कबीरा। एक ऐसी किताब है नौले इंसारा पयामे आखरी हामिले ओ रहमतल आलमी हरफे उरा रैब ने तब्दील ने कोई तब्दीली नहीं कर सकता, ये 1400 साल तो अपने दुश्मनों को ललकार रहा है, कोई मेरा मुकाबला करने वाला, अर्श वाले ने रब दे कुरान ना वादा किया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। कौन जमया मेरे कुरान मिटाने वाला, मैं ही उतारन वाला हाँ, मैं ही दियां ही हिफाजत करांगा। अल्लाह सानू कुरान दा आमिल बनाए, अल्लाह मेरे अरबाबे इख्तियार नू अरबाबे बस्तो कुशाद नू पाकिस्तान दे हुक्मराना नू अल्लाह कुरान नू अमली तौर ते इस सरजमीन पाक ते नाफर करन दी तौफीक अर्ज़ानी करे। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नज़र नाल मैं बड़े दुख नाल ऐलान कर रहा हाँ कि साढ़े महल्ले दे नहीं शहर दे नहीं बल्कि बरेलवी मक्त दे फिकर दे साढ़े भाइयों दे बहुत बड़े खतीब जमाती मेरी मुराद खतीब पाकिस्तान अबू ताहिर मोहम्मद अब्दुल अजीज चिश्ती रजाए इलाही नाल इंतकाल फरमा गए। तुझे बड़े हैरान हो गए, मेरे को इशारे की पकड़
क्यों मैं मुकंद का हूं कैसे एक गले में के एक काटा कोई जानवर भी मर जाए तो दुख तो होता भी होता है। मैं इस सदमे के अंदर मुबतला उन्होंने जुमला लवा यकीन पसमानदगान और घर वाले जिन्हें भी हैं मुतालिकीन सबदा सब वास्ते दुआ वो हाँ कि अल्लाह ताला तमाम मेरे खाना मुतालिकीन पसमानदगान सबरे जमील की तौफीक अता फरमाए। नजरियाती मसलकी इतकादी इख्तलाफात अपनी जगह पर ने मरना सारे ने एक दिन शाहरा का भी जनाजा उठ जाए ठीक है। मैं भी सदा इतने नहीं रहना